दोस्तों क्या है, ड्रिल मशीन में चकरी को लगाकर चकरी में आग लगाकर ड्रिल मशीन को चला दी जाए तो क्या होगा? चकरी बहुत तेज चलेगी या फिर नहीं, आप लोग क्या लगता है? चलिए देखते हैं। इधर से चेक किया मिस्टर इंडियन हैकर ने, तो वीडियो में क्रेडिट दूंगा जाता है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी पे दबा देना, ठीक है दोस्तों। अब वो टाइम आ चुका है जिसका आपको बेसब्री से इंतजार था। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो एक ड्रिल मशीन में दिलराज भाई ने एक चकरी को फिट कर दिया है। उसके बाद उसमें आग लगाते हैं तो आप लोग देख सकते हो कितनी खतरनाक नजारा निकल कर आ रही है। अगर वीडियो मजा आए तो वीडियो को लाइक कर देना।